एक आदमी अपनी जीजा की नीली कार को ठीक करने के लिए आया। उसने देखा कि कार के पीछे का हिस्सा खराब था, जिसे शायद किसी अनाड़ी मैकेनिक ने ठीक किया था। उसने एक मशीन से कार के खराब हिस्से को काट दिया। ये देखकर वो हैरान रह गया, क्योंकि अंदर का हिस्सा ईंटों से भरा हुआ था। उसने पहले उन ईंटों को अच्छे से साफ किया, फिर उसने अपनी पुरानी कार में से फोम के टुकड़े निकालकर खाली जगह में भर दिए। उसने उन टुकड़ों पर टेप लगाकर फोम स्प्रे किया। फोम सूखने के बाद उसने उसे निकालकर एक एल्यूमीनियम की प्लेट पर रखा। उसने प्लेट पर लाल रंग से उसी आकार को स्प्रे किया और एक एल्यूमीनियम का टुकड़ा काट लिया। उसने उस टुकड़े को कार के टूटे हुए हिस्से में ड्रिल करके लगा दिया। फिर उसने उस टुकड़े को घिसकर चिकना किया। वो बहुत खुश था और सोच रहा था कि उसकी जीजा ये देखकर बहुत खुश होंगे। जब ये टुकड़ा पूरी तरह से चिकना हो गया तो उसने उस पर वाटरप्रूफ पेंट लगाया और फिर कार के रंग का पेंट कर दिया। मरम्मत के बाद कार एकदम नई जैसी लग रही थी।